हैं। ये ड्राइवर्स का बोर्ड लगा हुआ है यहाँ पे, कमर्शियल ड्राइवर्स जैसे बंद है यहाँ मशीन में। ये वो लोग होते हैं जो मुख्य ट्रक चलाते हैं, उनको पैकेज दिए गए होते हैं पेरिस की तरफ से, वो यहाँ पे आके आराम से खाना खा सकते हैं। ये जो है ड्राइवर्स का जो खाने पीने का रेस्टोरेंट वो इधर है। चलते हैं 9 नंबर लेवल से नंबर 8 की तरफ, वहाँ चल के देखते हैं कैसे। अगर ये पूरा ग्राउंड पहले लगाया जा चुका, अब दूसरी दफ़ा देखते हैं कि कुछ और तरह की कोई जगह अगर मिस हो गई है तो वो भी चल के देख लेते हैं। इस साइड पे अगर ये देखें लिखा हुआ फैमिली लाउंज है इधर, इसका भी चक्कर लगा। मेरा ख्याल है पहले हमने इधर से चक्कर लगा लिया हुआ है, तो ये देख चुके हैं।